हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम जय और आपका जय एक्सपेरिमेंट चैनल में स्वागत है। गाइस, इस बार बनाएंगे हम एक सोल्डरिंग आयरन। गाइस, मैं इसका गिव अवे करूँगा। आपको पीवीसी का पाइप लेना है, उसे आपको स्क्वायर शेप में कर देना है। चीट से स्क्वायर शेप में काट लेने। आप सोचो भाई, आपने इसमें होल क्यों किए हैं? तो गाइस, इसमें मैंने स्विच लगाने के लिए होल किए हैं। सॉरी गाइस, मैंने वीडियो शॉर्ट की, वीडियो बहुत लंबी हो जाती, इसलिए मैंने स्विच लगा दिए हैं। ये ब्लू वाला वायर आपको नेगेटिव सिरे से जोड़ देना है एलईडी के। आपको यूएसबी चार्जिंग पिन के वायर आपको बैटरी के साथ जोड़ देनी है। कुछ इस प्रकार आपको डबल टेप की मदद से 12 वोल्ट बैटरी को बॉक्स में चिपका देना है। कुछ इस प्रकार। गाइस, हमने इसको रेडी कर लिया है। हम सोल्डरिंग बिट बनाएंगे। आपको एल्युमिनियम की बिट लेनी है, आप चाहें तो कॉपर की भी ले सकते हैं। मैं एल्युमिनियम का यूज़ करूँगा।